ये है वीडियो का पार्ट 2। तो ये देखते हैं खाते कि नहीं चूहे। वो लड़की भाग गया। छोटे चूहे खा लो। खाए चिक देखते हैं खाता कि नहीं। तो हर चीज़ खाता है, ये तो भूखा नंगा है। जमीन से उठा के खाएगा एक चीज़, बंदा प्यार से दे रहा वो नहीं खाएगा। वो देखो वहाँ पे मिट्टी में खेल रहे हैं छोटे चूहे। ठीक है तो ये खा लो यार, ये भी नहीं खा रहे। तो ये पार्ट 2 मैंने बना रहा था, नहीं खा रहे। तो ये लो मुर्गे आप ही खा लो। मुर्गा ही खा रहा है, मुर्गा बहुत भूख है। तो मुझे कर लीजिए सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़।